हम्म। क्या छोड़ ठीक है भाई रुक जा
तो चाचा ड्यूटी यहीं लगती है? ड्यूटी यहीं लगती है आपकी रोज? अरे कुत्ता खो गया मेरा, इधर ही दिखाया एक बार कैमरे में। एक ना ऐसा ये कहीं दिखा कर इस पे कॉल कर देना मेरे को, है ये मेरे को दिखा इधर किसी कैमरे में दिखा इधर ना आता हुआ। ठीक है अंकल जी, ये वाला है। हाँ। कलकत्ता की साइड गया है अभी अभी क्या? काल हाँ कल कैमरे में आए, उधर को जा रहा था। हाँ इधर ही बोल रहा है। इधर से वो पता नहीं चुना बटा गया या पता नहीं कहाँ गया हमारे बने। वो कल कैमरे में आया हुआ है इसी टाइम पे, 2-3 बजे। 2-3 बजे के टाइम है ना? हाँ 2-3 बजे के टाइम। मैंने कहा 2-3 बजे के टाइम गया। ये 2-3 बजे के टाइम पे आया है। हाँ आगे कहाँ गया होगा वो? अब तो साली है तो किसी ने उसको पकड़ लिया। अच्छा ये तो किसी ने पकड़ लिया होगा, ये तो फिर वो गया पता नहीं कहाँ। कल 2-3 बजे कैमरे में आया हो। हाँ 2-3 बजे ही देखा। हाँ कल हमने देखा हो। हाँ इधर से गया हो, इधर से अच्छा। वहाँ तक वो मैंने देखा था, वो चौक तक। अब चौक के बाद हम अंदर चले गया। हाँ हाँ उसके बाद फोटो दिखलाए। हाँ ये बोलता नहीं, कुत्ते का साल करके जाते हैं। चलो फिर दिखेगा, मेरे को कॉल लगाना आप, ये नंबर है मेरा। ठीक है सर, हम है भैया? ठीक है मैं आगे सर तभी बोलेंगे, हम सीधे बेफालतू में काम बोलेंगे। हैं दिखेगा ना तो फोटो खींच लेना थोड़ा एक बार। हाँ हमारे पास कैमरा वाला फोटो नहीं है। नहीं भैया के पास है, खींच लेना एक बार, है फिर भेज देना मेरे को। अब कल कैमरे में आया हुआ है, ऐसा ही कुत्ता जा रहा है उधर। हाँ यहाँ तक देखा हूँ मैंने, उस चौक तक। हाँ। मालूम नहीं कहाँ गया है? ये मेरे को मालूम। वो जहाँ पे मोची नहीं बैठता है वहाँ पे आया हुआ कैमरे में, वो उस तरफ वहाँ तक वो, यहाँ तक चौक तक तो मैंने देखा था उसको। देखा होगा है? हाँ चौक के बाद मेरे को अंदर बुला लिया तो मैं अंदर चले गया। हाँ हमारे को कैसे पता रहता यहाँ को कुत्ता, तो हम पकड़ के रखते हैं। हाँ हमारे को पता थोड़ी था। नहीं था है? चलो फिर दिखेगा, बताना आप, है ठीक है। एक राउंड और मार के आता हूँ फिर निकल जाऊँगा। अरे चाचा यार एक कुत्ता खो गया, कल इधर ही से निकला है। एक कुत्ता खो गया, कल इधर ही से निकला है। हैं? इधर दिखा नहीं हम। नहीं कल कैमरे में आया हुआ है, यहीं से आ रहा था ऊपर। दिखेगा ना इस पे कॉल करना मेरे को, है ये मेरा मोबाइल नंबर है। वैसे नोट करके नोट कर दूं? किस पे लिख? उसका नंबर दिया नहीं। ये पेन है, ये कागज़ दे दो।
पेन नहीं, दूसरा दूसरा नहीं। चाचा चल नहीं रहा है। ये है, ये वाला। ठीक है भैया, ये चाहिए हो जाऊँ।